हेलो गाइस, आज अपनी तीसरी गाड़ी है और तीसरी गाड़ी रील दे के खोडा बुलायो जी। आपने अपनी रील दे के और खोडा आया। खोडा में पिकअप की आवाज़ करी है। 45 मिनट की पहले ही वीडियो चला रखी है और 45 मिनट बाद में आया। कंडीशन एकदम बढ़िया वॉश कर दी और थे बताया क्या कमेंट में करके पिक क्या वॉश हुई है। खोडा काम ऐड हूँ जी आज, अब कंप्लीट करिए जी। ठीक है जी, राम राम।